Welcome student to the another session of Manufacturing Engineering 2. Myself Mohammad Saad, and in today's session we will discuss about the drilling machine. Now let's discuss what is drilling machine. The drilling machine or drill press is one of the most common and useful machine employed in the industry for producing, forming and finishing hole in a workpiece. The unit essentially consists of a spindle which turns the tool called drill, which can be advanced into the workpiece either automatically or by hand, and second one, a work table which hold the workpiece rigidly in position. मतलब कि जो हमारा ड्रिलिंग मशीन होता है वो वर्कपीस के अंदर होल को फॉर्म करता है, उसको ड्रिल करता है और उसको फिनिश करता है. उसके लिए एसेंशियली दो यूनिट होते हैं. एक तो जो हमारा ड्रिल टूल होता है जो स्पिंडल के साथ लगा हुआ होता है, वो रोटेट होता है अपने एक्सिस के ऊपर और उसको हम फीड करते हैं इनटू द वर्कपीस. और दूसरा हमारा एक वर्क टेबल होता है जहां पर हमने हमारे वर्कपीस को रिजिडली फिक्स किया हुआ होता है. The rotating edge of the drill exerts a large force on the workpiece and the hole is generated. The removal of metal in a drilling operation is by shearing and extrusion. मतलब कि जो हमारी रोटेटिंग एज होती है ड्रिल की वो लार्ज फोर्स एक्सर्ट करती है हमारे वर्कपीस के सरफेस के ऊपर और उस वजह से होल वहां पर जनरेट होता है. और जो मटेरियल रिमूवल होता है ड्रिलिंग ऑपरेशन के अंदर वो बाय शेयरिंग एंड एक्सट्रूजन वो वहां से मटेरियल रिमूव होता है. जैसे कि हमको यहाँ पर नीचे फिगर के अंदर दिखाई दे रहा है, वहां पर आपको ड्रिल टूल दिखाई दे रहा होगा और वहां पर वो रोटेट कर रहा है और नीचे जो हमारा वर्कपीस है उसको रिजिडली फिक्स किया गया है, पोजीशन किया गया है. आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ ड्रिलिंग मशीन. नाउ लेट्स सी द टाइप्स ऑफ ड्रिलिंग मशीन. तो सबसे पहला है पोर्टेबल ड्रिलिंग, उसके बाद है सेंसिटिव ड्रिल प्रेस, उसके बाद है अपराइट ड्रिल प्रेस, उसके बाद है रेडियल आर्म ड्रिल प्रेस, उसके बाद है गैंग ड्रिलिंग मशीन, उसके बाद है मल्टीपल स्पिंडल ड्रिलिंग मशीन, उसके बाद टरेट टाइप ड्रिलिंग मशीन, एनसी टाइप ड्रिलिंग मशीन एंड लास्ट में ऑटोमेटिक टाइप ड्रिलिंग मशीन. अब आज के सेशन में हम टर्न बाय टर्न सारे ड्रिलिंग मशीन्स को देखेंगे. सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पोर्टेबल ड्रिलिंग मशीन. जैसे कि आपको यहां पर फिगर के अंदर दिखाई दे रहा है, ये फिगर पोर्टेबल ड्रिलिंग मशीन की है. पोर्टेबल ड्रिलिंग मशीन को हम हैंड ड्रिल, इलेक्ट्रिकल ड्रिल, न्यूमेटिक ड्रिल उसको हम बोलते हैं. वो सारे ड्रिल मशीन्स पोर्टेबल ड्रिलिंग मशीन्स के अंदर काउंट होते हैं. जनरली स्मॉल इन साइज होते हैं, इसीलिए हम उसको इजीली एक जगह से दूसरी जगह उसको मूव करवा सकते हैं. वो जनरली कॉम्पैक्ट इन कंस्ट्रक्शन होते हैं. और जब लार्ज वर्कपीस होता है कहीं पर जिसके अंदर हमको ड्रिलिंग ऑपरेशन परफॉर्म करना होता है तो वर्कपीस को हम मशीन के और नहीं ला सकते हैं, इसलिए हम पोर्टेबल ड्रिलिंग मशीन्स को वहां पर मूव करवाते हैं. और जनरली ये इलेक्ट्रिक मोटर से ऑपरेट होता है या कंप्रेस्ड एयर से ये ऑपरेट होता है. उसके बाद हम देख लेते हैं अपराइट ड्रिलिंग मशीन. तो अपराइट ड्रिलिंग मशीन हैवी ड्यूटी टाइप ड्रिलिंग मशीन है. जनरली उसका जो स्पिंडल हेड है वो गियर ड्राइव से ऑपरेट होता है. जनरली लार्ज होल प्रोड्यूस करना होता है, हैवी वर्कपीस होते हैं उसके अंदर यहाँ पर लार्ज होल ड्रिल करना होता है, वहां पर अपराइट ड्रिलिंग मशीन यूज होता है. अपराइट ड्रिल प्रेस के अंदर हम हैंड से भी फीड दे सकते हैं और पावर फीड का ऑप्शन भी हमारे पास अवेलेबल होता है. यहाँ पर जो हमारा टूल होता है वो ऑटोमेटिकली एडवांस हो जाता है इनटू द वर्कपीस. यहाँ पर हमारे पास जो जैसे कि फिगर के अंदर हमको दिखाई दे रहा है अपराइट ड्रिलिंग मशीन, उसका जो बेड है उसको भी हम एडजस्ट कर सकते हैं ऑटोमेटिकली, उसको भी हम रेस करवा सकते हैं. उसके बाद हम देख लेते हैं रेडियल आर्म ड्रिल प्रेस. तो यहां पर फिगर में आपको दिखाई दे रही है रेडियल आर्म ड्रिल प्रेस, उसको हम रेडियल ड्रिल प्रेस भी बोलते हैं. ये रेडियल आर्म ड्रिल प्रेस ऑपरेटर को अलाउ करता है कि आप जो पोजीशन है स्पिंडल की वो डायरेक्टली वर्कपीस के ऊपर आप उसको मार्क करवा सकते हो और इजीली आप स्पिंडल को वहां पर पोजीशन करवा सकते हो. ये आपको बहुत ही ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करती है. रेडियल ड्रिल आपको पावर फीड प्रोवाइड करती है, उसके साथ रेडियल आर्म को आप रेज भी कर सकते हो, उसको लो भी करवा सकते हो. रेडियल आर्म ड्रिल प्रेस के अंदर आपके पास टर्न ऑन टेबल या टिल्टिंग टेबल होता है, जिस वजह से आपको अगर किसी वर्कपीस के अंदर एंगल पे अगर आपको होल करना है तो आप एक ही सेटअप के अंदर
वो ऑपरेशन भी परफॉर्म कर सकते हो इजीली। यहाँ पर आपको फिगर के अंदर रेडियल आर्म ड्रिल प्रेस दिखाई गई है। उसके बाद हम बात करते हैं गैंग ड्रिलिंग मशीन। यह फिगर के अंदर आपको दिखाई गई है वो गैंग ड्रिलिंग मशीन है। गैंग ड्रिलिंग मशीन के अंदर सेवरल वर्क हेड को पोजीशन किया होता है एक सिंगल टेबल के ऊपर। वहां पर आप सक्सेसिव ऑपरेशन एक ही साथ कर सकते हो। जैसे कि आपको फिगर में दिखाई दे रही है, सपोज फर्स्ट हेड के ऊपर अगर आपने स्पॉट ड्रिल वहां पर आप परफॉर्म कर रहे हो, तो सेकंड हेड के ऊपर आप टैप ड्रिल कर सकते हो। थर्ड हेड है उसके ऊपर आप टैपिंग हेड कर सकते हो, और लास्ट जो हमारा है वहां पर लास्ट हेड के ऊपर आप चैम्फर कर सकते हो। ऐसे ही सक्सेसिव 4 ऑपरेशन एक साथ आप उसके अंदर परफॉर्म कर सकते हो। उसके बाद है हमारा सेंसिटिव टाइप ड्रिल मशीन। तो सेंसिटिव टाइप ड्रिल मशीन है वो लाइट ड्यूटी टाइप हमारा ड्रिल मशीन है, जिसका जो स्पिंडल हेड है वो जनरली बेल्ट ड्राइव से उसको मूव करवाया जाता है। इसको हम मॉडरेट टू लाइट ड्यूटी वर्क के लिए इसको यूज करते हैं। इसके अंदर हम जनरली हैंड से फीड प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद हम बात कर लेते हैं मल्टी स्पिंडल ड्रिलिंग मशीन। मल्टी स्पिंडल ड्रिलिंग मशीन के अंदर एक ही ड्रिलिंग हेड के ऊपर, वन मेन वर्क हेड के ऊपर आप मल्टीपल ड्रिलिंग टूल प्रोवाइड किए होते हैं, जिस वजह से आप एक ही टाइम पर मल्टीपल होल्स क्रिएट कर सकते हो हमारे वर्कपीस के ऊपर। जनरली जब होल्स के बीच का जो डिस्टेंस है वो बहुत स्मॉल होता है और साइमल्टेनियसली आपको एक साथ ही होल करने होते हैं वर्कपीस के अंदर, तब ये मल्टी स्पिंडल ड्रिल मशीन यूज होता है। ये फिगर में आपको मल्टी स्पिंडल ड्रिलिंग मशीन की आपको फिगर दिखाई दे रही है। उसके बाद हम लास्ट में बात कर लेते हैं टरर टाइप ड्रिलिंग मशीन। तो टरर टाइप ड्रिलिंग मशीन के अंदर हमारे पास सेवरल ड्रिलिंग हेड्स होते हैं। वो सारे ड्रिलिंग हेड्स के ऊपर अलग अलग ड्रिलिंग ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए अलग अलग ड्रिल टूल प्रोवाइड किए होते हैं, जिस वजह से हम सिंपली उसको पोजीशन कर सकते हैं एज पर हमारी रिक्वायरमेंट। हम अलग अलग टाइप के होल उसके ऊपर क्रिएट कर सकते हैं। तो आई होप कि आज का वीडियो देखने के बाद आपको टाइप्स ऑफ ड्रिलिंग मशीन समझ में आ गया होगा। ये है आज के टॉपिक के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आप वीडियो को ध्यान से देखने के बाद उसको सॉल्व करने का ट्राई कीजिए। अगर आप इसकी एमसीक्यू फॉर्म के अंदर एग्जाम देना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दी गई है। थैंक यू।